दोस्तों ट्रेन में भी गर्दी होने लगी है काफ़ी। देखो बैठने नहीं दे रहे, अंदर हलने नहीं दे रहे हैं। देखो ऐसी गर्दी है। इस ट्रेन में हाल ही में पहुंच चुका हूं विरार। देखो कितनी गर्दी। दोस्तों मैं आपको दिखा रहा हूँ ट्रेन के बारे में। ये ट्रेन काफ़ी पैसेंजर हुआ करती थी, मगर अभी देखो कितनी गर्दी, इसमें बैठने के लिए जगह नहीं है। देखो गेट पे खड़े हुए हैं सब लोग बैठने के लिए, बैठ नहीं पा रहे हैं। फाइनली मैं पहुंच चुका हूं विरार रेलवे स्टेशन पे। तो हमारी जर्नी यहीं पर समाप्त होती है। बाकी मिलते हैं अगले ब्लॉग में। नेक्स्ट ब्लॉग का आप लोग वेट कीजिए, उसके लिए भी मैं जल्दी ही बनाऊंगा। जय हिंद दोस्तों, मिलते हैं अगले ब्लॉग में।